Students, today our topic is electric field due to an equatorial or transversal line. Electric field find out करनी है अपना equatorial line. Equatorial line means जिधे विच अपना जरा observation point है जरा dipole तो right angle ते lie करता हुआ. Axial ले विच ऑब्जरवेशन पॉइंट ऑन द सेम एक्सिस लाई करता सीधे विच की दे उपर लाई करता ऑब्जरवेशन पॉइंट अपना एट राइट एंगल. व्हाट वी कंसीडर हियर, कंसीडर एन इलेक्ट्रिक डाइपोल हैविंग चार्ज माइनस क्यू एंड प्लस क्यू एट पॉइंट ए एंड बी. हियर वी टेक पॉइंट ए एंड बी एट ए डिस्टेंस 2a from center. Distance of A is A and center of B is A. Next, now we draw the direction of electric field. Where we draw the direction of electric field? For negative charge. For negative charge, electric field is inward. For negative charge, electric field is in inward direction. Here it is a positive charge. For positive charge, electric field is in a outward direction. Electric field है जी अपने को positive charge है तो हमेशा किधर होती है अपने को outward direction. जी अपने को की है negative charge है तो किधर होगी अपने को inward direction. Here we write E B. Here P is a observation point at a distance from the center of the dipole. Where we now we find the resultant electric field. We draw the resultant electric field. Resultant electric field of E A and E B is E. It is resultant electric field is equals to E is equals to E magnitude is equals to E A vector plus E B vector. Now find out the value of E A. E A magnitude is equals to, what is the formula of electric field? 1 upon 4 pi epsilon Q upon R square. What is R square? R square is the distance from the observation point. P observation point and A. Distance between P and A. P and A distance take P A square. P A square. And how we find P A square? By using Pythagoras theorem. AO is equals to A and PO is equals to R. Then by applying Pythagoras theorem, P A side is equals to R square plus A square into square root. What is the value of P A is equals to 1 upon 4 pi epsilon Q R square A square here under root 1 by 2 1 by 4 pi epsilon Q R square plus A square into under root. To remove and here it is under root, here P A square, under root is cancelled with square. What is answer? R square plus A square. Now we find E B. What is the value of E B? Again 1 upon 4 pi epsilon Q upon P B square. P B square. P
टी वी स्क्वायर डिस्टेंस ऑफ सेकेंड पोल ऑफ डाइपोल फ्रॉम द ऑब्जर्वेशन पॉइंट. हाउ अगेन वी फाइंड इट्स वैल्यू बाई यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम. द वैल्यू इज सेम आर स्क्वायर ए स्क्वायर अंडर रूट. पुट दिस वैल्यू इन दिस इक्वेशन 1/4 pi epsilon q upon r square a square. Again this root is cancelled with square. Now see that ea and eb both are same in magnitude of electric field due to point a and b is same. To find the resultant electric field, we draw a parallelogram whose adjacent sides are PL represent the electric field EA and PM represent the electric field EB and PN represent the resultant of electric field. Now, see the side PA. PA represent the electric field EA. PA side represent electric field E and PB side represent electric field EB. Which electric field lie on the PB side ते कहीं electric field lie कर दिया EB and resultant electric field is parallel to the side AB. We apply triangle law of vector addition. AB side is parallel to the resultant electric field and it is represented by the AB side. Represent the resultant electric field E. Now we apply triangle law of vector addition. How we apply triangle law of vector addition for the electric field represent by the three sides of a triangle. First we take electric field E is represent by the side. Which side is represent electric field E? This is AB. Next EA represent by PA and EB is represent by the side PB. How we apply electric field for the parallel lines? Write the vector quantity and divide by side. Vector quantity divide by its side. Now these are the three equation. Solve any two equation, 1 or 2, 1 or 3. Because we find the value of electric field. Means upon which electric field the value find out karni hai. The electric field the value kahi term de vich first de vich. The first de naal apa compare kar sakde hain second nu chahe third nu. Compare karo from 1 and 2. 1 and 2 nu compare karange ta ki aajo apne kol. This one EA upon PA into AB. What is the value of EA? EA the value apne ko ki aayi si? This one. 1 upon 4 pi epsilon q upon r square a square into PA. What is the value of PA? PA is equals to R square plus A square into under root. PA is R square A square under root and now AB. AB is
टोटल डिस्टेंस इज 2a. नाउ 1/4πε0 q इंटू 2a अपॉन हेयर व्हाट इज पार 1 प्लस 1/2 1 प्लस 1/2 इट इज 3/2 आर स्क्वायर ए स्क्वायर इंटू 3/2 एंड नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ डाइपोल मोमेंटम क्यू चार्ज इंटू डिस्टेंस क्यू इंटू 2a क्यू इंटू 2a इज इक्वल्स टू पी 1/4πε0 पी आर स्क्वायर ए स्क्वायर 3/2 एंड दिस इज ए स्केलर फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड टू कन्वर्ट इट्स इन वेक्टर फॉर्म व्हाट इज ए वेक्टर क्वांटिटी हियर इलेक्ट्रिक फील्ड ई इज इक्वल्स टू व्हाट इज द साइन हियर व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ डाइपोल डाइपोल इज ऑलवेज डायरेक्टेड फ्रॉम नेगेटिव चार्ज टू पॉजिटिव चार्ज बट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंटम नेगेटिव टू पॉजिटिव बट इलेक्ट्रिक फील्ड इज इन ऑपोजिट डायरेक्शन टू रिप्रेजेंट इन इट इन वेक्टर क्वांटिटी वी राइट हियर नेगेटिव साइन वाई वी यूज नेगेटिव साइन बिकॉज दिस डाइपोल मोमेंटम एंड इलेक्ट्रिक फील्ड दोज आर इन ओपोजिट डायरेक्शन टू रिप्रेजेंट देयर ओपोजिट डायरेक्शन वी यूज नेगेटिव साइन एंड दिस इज द रिजल्टेंट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड वट वी हैव डन अगेन सी टू चार्ज क्यू नेगेटिव एंड क्यू पॉजिटिव टेक एट पॉइंट ए एंड बी एट ए डिस्टेंस टू ए फ्रॉम ए सेंटर पॉइंट ए हैज एट ए डिस्टेंस ए पॉइंट बी एट ए डिस्टेंस ए वी टेक ऑब्जर्वेशन पॉइंट एट ए डिस्टेंस आर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डाइपोल एंड फॉर नेगेटिव वेक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड इज टूवर्ड नेगेटिव एंड फॉर पॉजिटिव वेक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड इज इन अपर डायरेक्शन और अवे फ्रॉम द पॉजिटिव चार्ज एंड फ्रॉम ए एंड बी द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड इज ई एंड अगेन वी फाइंड द वैल्यू ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इज इक्वल्स टू सम ऑफ बोथ ऑफ दीज इलेक्ट्रिक फील्ड्स एंड व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ ई ए इज इक्वल्स टू 1/4πε0 क्यू अपॉन पी ए स्क्वायर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पी ए स्क्वायर की वैल्यू अपने को की आऊगी पाइथागोरस थ्योरम आर स्क्वायर ए स्क्वायर अंडर रूट सेम ई बी बिकॉज दिस ई ए इलेक्ट्रिक फील्ड है जी अपने को ई ए एंड ई बी दी की आई है सेम इन मैगनीट्यूड आई है तो यह रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड का फाइंड आउट करने ली एट ए पॉइंट पी तो आप की यूज किया वा पैलोग्राम यूज करा पैलोग्राम के पी एल आ पी एल कि रिप्रजेंट करती है ई ए नू ते पी एम ई बी नू एंड पी एन रिप्रजेंट ई नैट वैक्टर नैक्सट वी अपलाई ट्रेंगल ऑफ वैक्टर एडिशन ट्रेंगल ऑफ वैक्टर एडिशन अपलाई करने आप लिया वा कि पी ए साइड ई ए वैक्टर रिप्रजेंट कर रही है और पी बी ई बी नू ए बी कि पैरेलल कि रिप्रजेंट कर रही है इलेक्ट्रिक फील्ड ई नू कि अपलाई करना पाँच ट्रेंगल ऑफ वैक्टर एडिशन इलेक्ट्रिक फील्ड रिप्रजेंट बाय साइड ए बी इलेक्ट्रिक फील्ड ए रिप्रजेंट बाय द साइड पी ए ई बी रिप्रजेंट बाय द साइड पी वी नाउ टू फाइंड द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड टेक एनी वन एंड टू क्वेश्चन और वन और थ्री थर्ड क्वेश्चन इज इक्वल्स टू
ई ए इंटू पी ए इंटू ए बी. वट इज़ द वैल्यू ऑफ ई ए? वी हैव ऑलरेडी डन. एंड पी ए फ्रॉम पाइथागोरस थ्योरम वी फाइंड द वैल्यू ऑफ आर आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर इंटू रूट. एंड ए बी डिस्टेंस बिटवीन द डाइपोल एंड क्यू इंटू टू ए इट इज़ इक्वल्स टू डाइपोल. एंड दिस इज़ द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एट ड्यू टू द इक्वेटोरियल लाइन और ट्रांसवर्सल लाइन. टू रिप्रेजेंट इट इन वैक्टर क्वान्टिटी सी इलेक्ट्रिक फील्ड एंड डाइपोल बोथ आर इन ऑपोजिट डायरेक्शन देयरफॉर वी टेक नेगेटिव साइन. एंड नाउ इट्स स्पेशल केस. वट इज स्पेशल केस? इन स्पेशल केस वी अज्यूम दैट इज वेरी वेरी स्मॉल इज फ्रॉम आर. वट इज ए? ए इज ए डाइपोल. इफ द लेंथ ऑफ डाइपोल इज वेरी स्मॉल देन द डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्जरवेशन पॉइंट. जो लेंथ है जी डाइपोल की वेरी स्मॉल आ कि स्मॉल आ डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जरवेशन पॉइंट. अप्लाई दिस इन फर्स्ट इक्वेशन. टेक इट दिस इक्वेशन फर्स्ट. एंड इफ ए इज वेरी वेरी स्मॉल देन आर देन इन दिस इक्वेशन वी नेग्लेक्ट ए स्क्वायर 1 by 4 pi epsilon naught p. Next r square, a square is neglected. 3 by 2 cancel with 2. What is the formula? 1 upon 4 pi p upon r cube. In case of axial line, what is difference here? For axial line it is a 2 p and for equatorial it is 1 upon 4 pi epsilon p upon r cube. Next article is electric field at any point due to an electric dipole. At any point means it may be on the axis, it may be on the right angle to the dipole. Consider a electric dipole AB having charge q negative at point A and q positive at point B at a distance 2L. The distance, let O be the center of the dipole and R be any point at a distance r, small r, from its center making angle theta with the dipole momentum P. Here the direction of dipole momentum P. Let a r is observation point at a distance r from the center of the dipole, and p can be resolved into two direction or two components, p cos theta and p sin theta. P cos theta along the direction of r A1 and B1, and P sin theta perpendicular to the direction of the dipole, and this is taken as A2 and B2. R is an axial line of P cos theta for dipole A1 and B1. For see that A1 and B1, ए एंड बी वन के लिए जो भी अपने को आर आ कितने लाइक आता ऑन द एक्सियल लाइन. इट मीनस जे ऑब्जरवेशन पॉइंट है जो ऑन द एक्सिस लाइन कर लाइक करता तो अपने को बन गई अपने को एक्सियल लाइन. और पी ए साइन थीटा दे पी ए साइन थीटा और ए टू बी टू ये अपने को ऑब्जरवेशन पॉइंट किन्ने एंगल से लाइक करता 90 एंगल से. इट मीनस एक ही अपने कोल इक्वेटोरियल लाइन एक्सियल लाइन एंड इक्वेटोरियल लाइन. फॉर एक्सियल लाइन रिजल्ट की आया सी अपने कोल ईवन सपोज कर लिया आप एक्सियल लाइन लिए इलेक्ट्रिक फील्ड 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट 2 पी अपॉन आर क्यू.
इतने अपने को पी कॉस थीटा जरा कंपोनेंट आ रिजोल्व कंपोनेंट आ डायपोल मोमेंटम का इन प्लेस ऑफ पी आप डायपोल मोमेंटम का कंपोनेंट की लिख देना वा पी कॉस थीटा। फॉर इक्वेटोरियल लाइन की आजूगा ई टू इज इक्वल्स टू इक्वेटोरियल लाइन तो एक्सियल लाइन की फर्क आ टू ए टू पी ए आऊगा पी आऊगा। हेयर वी कैन राइट पी साइन थीटा यदा कंपोनेंट की आ जाना वा पी साइन थीटा एंड मैगनीच्यूड ई टू इज टेकन इन मैगनीच्यूड जे अपने को जे उरे अपने को नैगेटिव साइन का वैक्टर भी पिया वा जे आप इन मैगनीच्यूड लै रहे हैं तो अपने को इलैक्ट्रिक फील्ड आप नैगेटिव साइन है जरा यूज़ नहीं करा नैगेटिव साइन इज रिमूव ड्यू टू बी टेकन एज मैगनीच्यूड। नैक्सट कि हेयर वी हैव टू इलैक्ट्रिक फील्ड्स ई वन एंड ई टू आर इलैक्ट्रिक फील्ड ऑफ एक्सियल एंड इक्वेटोरियल लाइन एंड ई अपने को वैक्टर है जरा की रिप्रजेंट कर रहा वा नैट इलैक्ट्रिक फील्ड न। नैक्सट आप करना वा डायग्राम दे विच की आ कि आर अपने को इस तो बाद की आप इलैक्ट्रिक फील्ड या डायरेक्शन ड्रॉ करनी है वा इलैक्ट्रिक फील्ड ई की आजूगा अपने को फॉर एक्सियल लाइन की आ गई अपने को इलैक्ट्रिक फील्ड ई वन ई टू कि आ गई अपने को इक्वेटोरियल लाइन दे लिए आ गई परपेंडिकुलर टू द ऑब्जरवेशन पॉइंट एंड ई इज ए नैट इलैक्ट्रिक फील्ड वी ड्रॉ द पैरेललोग्राम ई वन रिप्रजेंट आर के ई टू रिप्रजेंट आर एल एंड रिजल्टेंट इज रिप्रजेंट बाय द डायगनल आर एम। नेक्स्ट अकॉर्डिंग टू पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वैक्टर एडिशन द लॉ ऑफ पैरेललोग्राम ऑफ वैक्टर एडिशन इन प्लस वन यू हैव डन आर इज इक्वल्स टू अंडर रूट पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर प्लस टू पी क्यू कॉस थीटा। दिस लॉ इज वी यूज इन प्लस वन यू हैव डन आर इज इक्वल्स टू पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर टू पी क्यू कॉस थीटा फॉर पी इवन फॉर क्यू ई टू टू इवन इवन एंड ई टू कॉस थीटा। एंगल बिटवीन है दोनों के विचकार डायग्राम चेक करो ई वन एंड ई टू के विचकार ई वन एंड ई टू के विचकार एंगल टोटल एंगल कितना बनता पाया वा 90 का ई वन ई टू स्क्वायर प्लस टू ई वन ई टू एंड कॉस कितना बनता पाया 90 कॉस 90 इज जीरो ओनली टू क्वांटिटीज आर लेफ्ट E is equals to under root E1 square plus E2 square. What is the value of E1 and E2? E1 for axial line, E2 for equatorial line. Difference is 2P cos theta R cube, P sin theta upon R cube. Put in triangle of vector addition. This result. And from both the result 1 upon 4 pi epsilon is a constant p constant and r cube is a constant. What is left in the bracket and in under root? This is constant p common r 2 cos theta whole square 4 cos theta cos square theta here p sin theta p is already taken out from both p cos theta and p sin theta. Here sin square theta. Sin square theta plus cos square theta is equals to 1. तो आप अपन कितना लिख सकते हैं 3 cos square theta plus cos square theta एक ही आ गया अपने को 1 आ गया एंड एक ही आ गया अपने को मैग्नीट्यूड आया वा कि जदों भी अपने को कोई ऑब्जरवेशन पॉइंट एट एनी पॉइंट चाहे इक्वेटोरियल दे पे आवा चाहे एक्सियल दे एट एनी पॉइंट तो अगे की आ गया अपने को 3 कॉस थीटा स्क्वायर एज इट इज कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज
वन डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट, रिजल्टेंट की डायरेक्शन फाइंड आउट करने लिए आप करना वा कि पैलोग्राम के अपने को पैलो रिजल्टेंट फाइंड आउट करने लिए आप चाहिए अपने को ट्रैंगल चाहिए है कि आऊगी ट्रैंगल आर के एम इन ट्रैंगल आर के एम टैन थीटा इज इक्वल्स टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस परपेंडिकुलर इज एम के बेस इज आर के एंड बेस इज आर के एंड वी डिनोट एम के विद ई वन एम के परपेंडिकुलर की दिया ई पैलर की दिया ई टू दे देयर फॉर एम के इज इक्वल्स टू ई टू एंड आर के इज रिप्रजेंट बाय ई वन वैक्टर नाउ डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट लेट राइट एंगल ट्रैंगल कंसिडर की ट्रैंगल आर के एम and tan theta is equal to perpendicular upon base e2 upon e1 value of e2 is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught p sin theta upon r cube e1 1 upon 4 pi epsilon naught 2 p cos theta upon r cube other quantities cancel r cube is also cancel p is equal, p with p what is remaining term साइन स्क्वायर थीटा साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा इज इक्वल्स टू वन बाय टू टैन थीटा टैन अल्फा इज इक्वल्स टू हाफ टैन थीटा स्पेशल केस फॉर एक्सियल लाइन पुट कर देना आप थीटा इज इक्वल्स टू जीरो फॉर इक्वेशन वन एंड टू फॉर इक्वेटोरियल लाइन अपने को आ जाना वा पुट थीटा इज इक्वल्स टू 90 इन इक्वेशन वन एंड टू ये तुम ट्राई करना अपने आप कि स्पैशल केस कि एक्सियल लाइन के लिए आप पुट कर देना और जरा भी अपने को रिजल्टेंट आया थीटा इज इक्वल्स टू जीरो एंड फॉर इक्वेटोरियल लाइन थीटा इज इक्वल्स टू 90 विद दिस आर्टी दिस आर्टिकल इज केस इलेक्ट्रिक डाइपोल इन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड ए मीन्स डाइपोल भी की प्रोड्यूस करता वा इलेक्ट्रिक फील्ड ही प्रोड्यूस करता जे अपन एक अदर नॉ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड प्लेस्ड करते हैं तो वो उपर की इफेक्ट पैंदा कंसीडर डाइपोल क्यू नैगेटिव एट पॉइंट ए क्यू पॉजिटिव एट पॉइंट बी एट ए डिस्टेंस टू ए डाइपोल ही हुंदा अपने कोल कि जिहदे विच दो अपने कोल चार्जेस होण पॉजिटिव एंड नैगेटिव एट ए सर्टन डिस्टेंस टू ए और किहदे विच प्लेस कीता अपन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जो भी अपन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड प्लेस करते हैं तो डाइपोल के उपर की है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड एक फोर्स अप्लाई करता फोर्स है जी ऑन नैगेटिव क्यू फोर्स इज इक्वल्स टू माइनस क्यू ई ऑन पॉजिटिव वैक्टर द फोर्स इज इक्वल्स टू पॉजिटिव क्यू ई और ये जी फोर्स आ फोर्स ऑन चार्ज क्यू ई एट ए पॉइंट इज इक्वल्स टू माइनस ई ओपोजिट टू इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स ऑन चार्ज क्यू पॉजिटिव एट बी क्यू ई अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों फोर्सिस की है एक दूसरे के इक्वल एंड ओपोजिट आ एंड नैट जी यूनिफॉर्म फोर्स है जी आजगी अपने को ऑफ इंटेंसिटी ई इज इक्वल्स टू जीरो नैट जो फोर्स अपने को जीरो आ गई किसी बॉडी पर जो फोर्स जीरो आ गई तो वो कोई लीनियर मोशन भी की होजूगी कोई भी लीनियर मोशन नहीं होगी लीनियर मोशन जीरो डू नॉट हैव एनी लीनियर मोशन नहीं करेगी बट ये उपर की आ जड़िया दोनों फोर्सिज आ इक्वल तो ओपोजिट आ ज इक्वल तो ओपोजिट फोर्स आ हमेशा की प्रोड्यूस कर दियाँ वा कपल ऑफ फोर्स प्रोड्यूस टॉर्क एक टैप वाली एग्जाम्पल की होनी है प्लस वन के जो तुम अपनी फिंगरस के नाल टैप के उपर इक्वल तो ओपोजिट फोर्स लगाने तो इक्वल तो ओपोजिट फोर्स लगाने के नाल उपर की प्रोड्यूस हों कपल प्रोड्यूस हों जिद की है वह वर्क करती है इक्वल एंड ओपोजिट कपल के नाल नैक्सट ये की आ कि इक्वल तो ओपोजिट जी भी आप फोर्स अप्लाई की वह की प्रोड्यूस करती है रोटेशनल मोशन प्रोड्यूस करेगी और नैक्सट ये की अपने को जिहड़ा भी इलैक्ट्रिक डायपोल आ अंडर द एक्शन ऑफ टू इक्वल एंड पैलर फोर्स ये दो फोर्सिज आ गई इक्वल एंड अनलाइक फोर्स जिहड़ियां कि प्रोड्यूस करदियां वा टॉर्क
टॉर्क टाओ इज इक्वल टू आइदर फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, फोर्स का मैगनीट्यूड किन्ना आजूगा अपने को क्यू ई एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस की आ ये अपने को डायपोल्स की लाइनज आ, फोर्स की लाइनज आ एक पॉजिटिवली और एक ही अपने को नैगेटिव दे ले, दोनों के परपेंडिकुलर आप ड्रॉ कर लेना वा दोनों लाइन ऑफ फोर्स है, इनू इनक्रीज कर दो लाइन में अगे भी इनक्रीज कर सकते हो, ए सेम क्यू नैगेटिव वाली फोर्स इनक्रीज कर दो तो ये जरा भी परपेंडिकुलर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया ए एन इस साइड भी ड्रॉ कर सकते हो, तुम इस साइड भी बोथ साइड किसी साइड भी ड्रॉ कर सकते हो, तुम परपेंडिकुलर डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप इतने की ड्रॉ किया वा ए एन, ए एन मीट विद बी पॉइंट, ए एन की आ गया अपने को परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया आइदर फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ए एन। हुण ए एन की वैल्यू आप कि फाइंड आउट करनी आ कि अपने को ट्रैंगल की आ गया ट्रैंगल ए एन बी, ए एन बी दे विच आप वैल्यू कि फाइंड आउट करनी आ ए एन की जिदी वैल्यू फाइंड आउट करनी आ पहला वो क्वान्टिटी लिख लेनी आ, उस तो बाद ट्रैंगल दे विच देखो कि तीन साइड्स के विचों केड़ी साइड की वैल्यू गिवन आ ए बी साइड से ए अपॉन बी, ये फाइंड आउट करनी आ, उस तो बाद जी पहला उपर आप फाइंड आउट वाली क्वान्टिटी लिखनी आ अपॉन च जी भी अपन गिवन क्वान्टिटी आ और फाइंड आउट वाली क्वान्टिटी अपने को आ परपेंडिकुलर और जी भी गिवन आ अपने को एंगल दे फ्रंट वाली साइड की होंगी आ परपेंडिकुलर, एंगल दे फ्रंट वाली साइड की होगी परपेंडिकुलर और एन बी अपनी कि साइड होगी एन बी कि साइड अपने को बेस, तो नैक्सट थर्ड इज रिमेनिंग साइड कि बची अपने को हाइपोटेनियस एंड ए बी साइड अपने को हाइपोटेनियस की इज इक्वल टू साइन थीटा, तो अपने को एंगल आ गया है कि पहला जी फाइंड आउट करनी साइड उस तो बाद जी भी गिवन आ तिने ट्रैंगल्स दोनों साइड्स लिख लिया वो अकॉर्डिंग आप एंगल देख लेना, तो यह अपने को आ गया साइन थीटा। तो नैक्सट आ गया कि ए बी, ए बी की वैल्यू की सी अपने को टू ए दैन ए एन इज इक्वल्स टू टू ए साइन थीटा, ए एन इज इक्वल्स टू टू ए साइन थीटा क्यू इंटू टू ए, क्यू इंटू टू ए इज इक्वल्स टू पी डायपोल मोमेंटम, ताकि आ गया अपने को पी ई साइन थीटा, दिस इज एन इक्वेशन अपन सपोज कर लो वन इन वैक्टर फॉर्म जो अपन लिखना वा, जे साइन होगा तो वैक्टर फॉर्म दे विच जो उन्हें कन्वर्ट करांगे इन्हां दे विचकार की आऊगा क्रॉस प्रोडक्ट, और जे इहदे विचकार अपने को जे इत्थे हुंदा अपने को पी ई कॉस थीटा फिर इहदे विचकार आउणा सी अपने को रिमूव करन लई डॉट प्रोडक्ट, ये प्लस वन तुसीं वैक्टर च कीता तां वैक्टर फॉर्म अपने को की आ गई इहदी टॉर्क पी ई पी क्रॉस ई, और स्केलर फॉर्म दे विच की लिखांगे पी ई साइन थीटा। अगे इहदे हैगे अपने को स्पैशल केस, फस्ट स्पैशल केस की है कि जो डायपोल आ जो पैलर आ इलैक्ट्रिक फील्ड के, जो डायपोल पैलर होगा इलैक्ट्रिक फील्ड के तो पुट कर दो इन इक्वेशन वन की आई सी अपने को टॉर्क इज इक्वल्स टू पी ई साइन थीटा, साइन थीटा की वैल्यू की पुट कर दी आप जीरो, जो साइन थीटा जीरो इज जीरो तो अपने टॉर्क की आ गया जीरो आ गया, जो पैलर डायरैक्शन चाहता टॉर्क की आ जीरो तो वो की आ टॉर्क भी की होजू रोटेशन मोशन भी की हो जानी जीरो। When dipole is placed at right angle to the direction of electric field, जो उन्होंने right angle या perpendicular रखते हैं तो अपने को sin 90 आजूगा, sin 90 is 1, torque is equals to PE, torque की होगा 90 के ऊपर की आ गया मैक्सीम आ गया इज इक्वल्स टू पी ई, टॉर्क इज मैक्सीम एट राइट एंगल और परपेंडिकुलर। नैक्सट ये की आ कि आप प्लेस किया यूनीफॉर्म के प्लेस किया, यूनीफॉर्म प्लेस करने के होंगे वा जी भी अपने को नैट फोर्स आ जीरो हो जाती है, टॉर्क की वैल्यू आप फाइंड आउट कर ली, बट जो आप नॉन यूनीफॉर्म फील्ड रखते हैं फॉर शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता कि नॉन यूनीफॉर्म फील्ड रखते हैं तो उस केस के जरा नॉन यूनीफॉर्म के केस के जरा टॉर्क आडा की होजूगा जीरो होजूगा, बट नैट फोर्स होगी उस केस के कि नैट फोर्स है जी अपनी अलोंग किधर लगती है इनक्रीज़ हो रही है तो पॉजिटिव साइड लगेगी, डिक्रीज़ हो रही है तो नैगेटिव साइड लगेगी। एक ये पॉइंट आ जाता कि जे एंगल अपने को दोनों के विचकार
की बनता पे जीरो डिग्री तो यह दोनों हो गए एक स्टेबल इक्विलिब्रियम दे विच जे एंगल अपने को विचकार 180 बनता वा तो दोनों अपने को जरा डायपोल वो कि होगा अनस्टेबल इक्विलिब्रियम दे विच होगा जीरो ले स्टेबल इक्विलिब्रियम 180 दे ले अनस्टेबल इक्विलिब्रियम।